जय जगन्नाथ दर्शक बंधु मुझे स्वागत करुच्ची जगन्नाथ एल्युमिनियम एंड फर्निचर एक नुआ वीडियो को। तो चलतु दर्शक बंधु आज आम यही वीडियो जाना कौन भाव एक CNC मशीन डिजाइन हूँ फूल जोटा कि आमर जो पैनल कबाट से लगे। तो चलतु ये वीडियो को आम यू स्टार्टिंग करवा। डिजाइन तो आपको आगे चलती मुझे सागे सागे कथा भी होची। तो आपन लगे रुहतु वीडियो रे मुझे देखेबी मस्त सुंदर वीडियो कौन भाई पैनल कबाट रोचे वो यार जो पैनल कबाट जो वीडियो तैयारी मस्त वीडियो तैयारी आप देखते पूरा मन मोहजीव से कबाट डिजाइन। तो मुझे वीडियो एंड देखेबी जो फ्लावर कौन भाई डिजाइन होती यार जो मेन कबाट वीडियो आसो काली आसो। तो आपन ए फुलटी को एंजॉय करूँ कौन भाई लगुच। आपन भी जब जगन्नाथ फर्निचर एल्युमिनियम एंड फर्निचर को ऑर्डर देवाई चाहते तो स्क्रीन में नंबर आसो आपन कांटेक्ट करी आराम से ऑर्डर दे पारे। आपन को आगे मु वीडियो रे टाइम लैप्स लगाऊँ। टाइम लैप्स 3 मिनट पाखापाखि अच्छी आप लक्ष्य करूँ फास्ट लास्ट जाए केवल लगुच। ये टाइम लैप्स आपको पूरा मुझे देखी जे कौन भाई भाव फुल पूरा तैयारी चलती। आप वीडियोटी को कंटिन्यू करूँ। तो दर्शक बंधु आपण मैंने देखिले कौन भाई भाव फ्लावर डिजाइन होची CNC मशीन आम जगन्नाथ एल्युमिनियम एंड फर्निचर रे। तो एबे मु आपन को गोटे शॉर्ट क्लिप देखो जे फ्लावर गुडा कोठी लागिवो। ए फ्लावर गुडा को गोटे जो पैनल कबाट आम डिजाइन होची एठी। तो से पैनल कबाट लागुची गोटे नुहे बहुत सारा आम एठी पैनल कबाट डिजाइन होची। आ पर वीडियो भी आसीबो या बाय परे परे कालठू वीडियो आसे स्टार्टिंग हो पैनल कबाटर रेगुलर।
तो आपन सेठी जाय देखि परिबे। तो आपन वीडियो टी को एन्जॉय करंतु, स्क्रीन नंबर देखि कांटेक्ट करिए।